गाइस, क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी कौन सा है? गाइस, इसका नाम कैसोबरी बर्ड है, जिसका नाम सबसे खतरनाक पक्षी के तौर पर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है। ये ऑस्ट्रेलिया और पश्चिमी अफ्रीका के गिनी देश में पाए जाते हैं। इसके पैरों के अंगूठों में अंदर की ओर छुरे जैसा पंजा होता है, जिससे यह इंसान का पेट तक चीर सकता है। अपने परिवार के साथ रहना पसंद करने वाले इस पक्षी को बहुत अच्छे तरीके से तैरना भी आता है। गाइस, धन्यवाद। अगर आपको ये फैक्ट अच्छा लगा तो लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।